आज कोई शिकार नहीं आया है, किसको डराऊंगी आज? अरे चंपा, आज अकेले यहाँ पर छिप के क्या कर रही है? अरे बाप, ये तो खूंखार भेड़िया है, भागो रे। नाच मेरी बिल्ली, तुम्हें पैसा मिलेगा। अरे चंपा, मुझे भी दो भेड़िया बनने वाला जीभ और दांत। अभी देती हूँ रामू, ये लो रामू भेड़िया बनने वाला जीभ और दांत। अरे वाह, आज चिंकी का खैर नहीं है। जल्दी से जाता हूँ चिंकी को डराने। अरे रामू पैसे तो देते जा। सॉरी दीदी, मैं तो पैसा देना भूल गया था। ये लो अपना पैसा। नटखट लड़का आज फिर बहाना बनाकर जाता। आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।